यामाहा मोटरसाइकिल कनेक्ट, यहाँ पर एक ऐप सपोर्ट देखने को मिलता है, आपको मोबाइल कनेक्शन देखने को मिलता है इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल के थ्रू। इसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताएगी, माइलेज कितना देती है बाइक वो सब बताएगा। बाकी आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल में भी अच्छे खासे फीचर्स मिलते हैं। ऐप लिखा हुआ मिलता है, बैटरी परसेंटेज बताता है मोबाइल की। यहाँ पर फ्यूल गेज आता है जो कि फुल है। वहाँ पर एन मतलब गाड़ी न्यूट्रल में है। TCS ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम को कहते हैं। QS मतलब क्विक शिफ्टर आता है इसके अंदर। ट्रिप 1 है, करंट फ्यूल बताता है। R लिखा हुआ मिलेगा आपको वॉलपेपर में, और इसके वॉलपेपर आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पर टाइम बताता है, टैकोमीटर देख सकते हैं आप। और यहाँ पर देखने को मिलता है आपको स्पीडोमीटर जो कि 0 बता रहा है। बाकी आपको बाइक कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में बताना। इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल वन ऑफ द बेस्ट है इसके सेगमेंट के अंदर।